दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में ऐसी बहुत सी बर्ड्स हैं जो खाना खाने के बाद पत्थर के टुकड़े भी खाती हैं। लेकिन क्यों? तो चलिए जानते हैं। दरअसल ज्यादातर बर्ड्स के इंसानों की तरह दांत नहीं होते हैं, जिस वजह से वह पत्थर को निगल जाती है और यह पत्थर पहुंचते हैं इनके गिजर्ड नामक हिस्से में, जहां पर इनका खाना भी स्टोर होता है। वही ये गिजर्ड बार बार सुकड़ता रहता है, जिससे वह खाने को पूरी तरह से पीस कर उसे आगे लिवर और छोटी आंत से होते हुए बड़ी आंत से सीधा मल स्थान तक भेज देता है और बाद में इसे मल के रूप में बाहर निकाल देता है। वही बर्ड्स इन पत्थरों को तब तक यूज करती है जब तक कि उनमें धार बनी रहती है। वही धार खत्म होने के बाद वह पत्थरों को उल्टी के रूप में बाहर निकाल देती है। वहीं अगर आपको नॉलेज में दिलचस्पी है तो हमारे साथ बने रहे।